Hello kids, how are you all? I hope you all are doing good. Children, as you all are aware that we were doing revision of your GK book, and in that row, children, today we are taking this topic that people who help us. So children, let's start this today's topic, that is people who help us. Now children, who are these people who help us? So if I'll go with the heading that there are many people in our community, in our surrounding, which help us in many ways. They help us to get our food. They grow crops for us. Some of the people, those who protect a society with them. Some of the people, those who treat when we are not well. Few people, those who teach or those who give valuable education to the children. So they all make help to us. And they help our society in one way or in the other way. Either they are a part of our society or not, but they help our country. They help us to get that particular thing, whatever we required. So that is, what does it mean? That people who help us. So here in today's topic, children, I'm going to discuss, or we are going to see few of the professions or few of the people which are from our society and how do they help us. That we are going to see. Now we will start with the first one. I grow crops like rice, wheat, and pulses. Who am I? I grow crops like rice, wheat, and pulses. So children, in this you can see this small tractor also you can see, and that the person who is carrying this tractor for growing, for cultivating anything in the field. So I grow crops like rice, wheat, and pulses. Who am I? I am a farmer. F-A-R-M-E-R. Farmer. Fine. So farmer is one who grow crops like rice, wheat, and pulses. So children, what do we know here? Here we will be able to know that this farmer is not growing crop only for them. They are growing crop for the whole community, for the whole society. Now these farmers help us to grow crops or to get wheat, rice, or whatever we required from the field. All the fruits, vegetable, and this rice grains, these grains we are getting from field only. And these farmers help us to get all those things. So now, although we are not living in such kind of a society where farmers are also living with us, but they are such helpful to us. They are a necessity of our society because they grow crops, they grow fruits, they grow vegetables, which is the need of the whole society. Hamein khane ke liye, we cannot grow if we do not have field. Hum har koi kheti nahi karta, har koi kheti nahi kar sakta. There are set of persons कि कुछ लोग हैं जो ये काम करते हैं. को हर कोई टीचर नहीं होता, हर कोई इंजीनियर नहीं होता, हर पर्सन डॉक्टर नहीं होता.
सिमिलरली एवरीबडी इज़ नॉट फार्मर, हर कोई फार्मर नहीं है. ऐसा नहीं है कि मैं, मेरे को चाहिए अगर वीट तो आई एम गोइंग टू ग्रो वीट, मुझे 10 kg वीट उगा लेना है, ऐसा नहीं होता. सो दिस कम्युनिटी ऑफ सोसाइटी प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल. जो हमारे, अगर मैं अपनी कंट्री के बारे में बात करूँ, इंडिया, इंडिया को ही एक कृषि प्रधान देश माना जाता है. सो व्हाट डू यू मीन बाय कृषि प्रधान? मीन्स हेयर 75% ऑफ पॉपुलेशन इज डूइंग खेती. फाइन, तो वो ग्रो कर रहे हैं, दे आर फार्मर 75% जो है. बट नाउ दिस परसेंटेज ऑफ फार्मर दैट इज डिक्रीजिंग. अब 75% नहीं रह गया. नाउ मैक्सिमम 50% पीपल दोज हु बिलोंग टू दिस फार्मर फील्ड. सो नाउ द न्यू जनरेशन इज हैविंग दैट काइंड ऑफ ए थॉट. नई जनरेशन का ऐसा थॉट है कि इफ वी कैन डू सम जॉब एंड वी विल गेट दैट प्लेंटी ऑफ मनी, हमें वहाँ पे अपनी रिक्वायरमेंट की मनी मिल जाएगी एंड वी कैन डू एनीथिंग. दे डोंट वॉन्ट टू डू दैट जॉब, दैट पर्टिकुलर जॉब दे डू नॉट वॉन्ट टू डू इट. सो दैट इज अ ड्रॉबैक ऑफ आर सोसाइटी, कि हम लोगों को लगता है कि फार्मर जो है दे डू नॉट डू एनीथिंग, वो कुछ नहीं करते, तो उनका काम छोटा है, तो हमें क्या करना है, हमें मतलब फार्मर नहीं बनना है, हमें कुछ और बनना है, हमें मतलब फार्मर का काम नहीं करना है. सो दैट इज़ सर्टेन काइंड ऑफ ए थिंकिंग. ये हमारी थिंकिंग है बट इट इज़ नॉट एक्चुअली देयर. तो फार्मर इज़ एन इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ अ सोसाइटी ऑल्सो. नाउ विल कम टू नंबर टू. आई हेल्प यू गेट बेटर वेन यू फॉल सिक. सो हु हेल्प अस टू गेट बेटर वेन वी फॉल सिक? सो ही इज़ अ डॉक्टर. DOCTOR. डॉक्टर हेल्प अस टू गेट बेटर वेन वी आर फॉल सिक. डॉक्टर्स क्या होते हैं? डॉक्टर हमें अच्छा फील कराते हैं. दे हेल्प अस टू फील लाइक कि हम जो है वी आर वेल, वी आर फाइन. सो दैट इज द जॉब ऑफ डॉक्टर व्हेन वी फॉल सिक. सो अगेन डॉक्टर इज आल्सो एन इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ अ सोसाइटी एंड दे आर आल्सो डूइंग अ लॉट ऑफ लेबर, अ लॉट ऑफ वर्क दे वर डूइंग. नाउ टाइमिंग ऑफ डॉक्टर इज नॉट फिक्स. एनी टाइम एनी बडी कैन फॉल सिक एंड दे रिक्वायर डॉक्टर. अगेन डॉक्टर इज ऑल्सो एन इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ अ सोसाइटी एंड दे हेल्प अस टू गेट बेटर. सो दैट इज डॉक्टर. अपार्ट फ्रॉम डॉक्टर, सिस्टर्स और नर्सेज विच आर देयर इन द हॉस्पिटल्स, दे आर ऑल्सो प्लेइंग एन इम्पॉर्टेंट रोल इन वेन वी फॉल सिक. सो ओल्ड एल्डर पीपल, एल्डरली पीपल, जो बूढ़े लोग होते हैं, दे रिक्वायर्ड अ फुल असिस्टेंस एंड हेल्प फ्रॉम द नर्सेज. सो दे ऑलवेज नीड दोज नर्सेज. Now again, now these things which we were doing, children, they are quite important part of our society. Not only these doctor and farmer, apart from that we have many more which is again an important part of our society. Now number three, I help in catching thieves and keeping your neighborhood safe. So they are known as police man. So they are known as police man. So these policemen help us to catching thieves and keeping our neighborhood safe. So these policemen again an important part of our surrounding. Now we'll come to next. Number four, I grow lovely flowers and take care of plants. Who am I? I am I
I am a gardener. You can see this a picture also, a very nice picture of a gardener having all the tools also. So these tools also we are going to see in another chapter. Now these gardener grow lovely flowers, means they are taking care of garden which are present in a surrounding. Many gardens which are present in a surrounding that will be taken care by these gardeners, and again they plays an important role and will find it out different things also from there. So again an important thing from the gardener, the gardener they grow lovely flowers and take care of plants. All these things are very very important, because if you will see in today's society that you will find it out many garden, and all these gardens are taken care by this gardener. Now everybody cannot take care of the garden, and they required, they know that which plant will grow at this time. Now we'll come to number 5. I make and repair wooden objects. Who am I? I am a carpenter. I am a carpenter who make and repair wooden objects. I'll make and repair wooden objects, and these wooden objects will be made and repaired by us. So carpenters, they will make door, window and different furniture also with the wood, and that different furniture we will be using that again they are important part of a society, because for sitting, for taking rest, or for doing all the tasks, we require that particular place. Hame baithne ke liye chair chahiye, table chahiye for doing the work. Class mein bhi padhne ke liye aapko you required chair, table and all. So from where do we'll get it? Hame kahan se milega? We'll get it from carpenter. So that carpenter again plays an important role in a society. So now we'll come to this carpenter, and after that we'll come to the next, that I make and repair wooden object, that is carpenter. Now we'll come to the next, that is number 6. I sweep, collect the garbage and keep your neighborhood clean. मैं मतलब साफ़ सफाई करते हैं हम, गार्बेज उठाते हैं और हम नेबरहुड को क्लीन रखते हैं. सो दैट इज़ अगेन एन इम्पॉर्टेंट थिंग कि हु विल स्वीप एंड कलेक्ट द गार्बेज. अगेन दैट इज़ अ वेरी इम्पॉर्टेंट जॉब ऑफ अर सोसाइटी. इफ दीज स्वीपर्स आर नॉट देयर, सम ऑफ द पीपल दे वर थिंकिंग दैट जॉब इज़ वेरी बैड or very poor. So it is not like that. They sweep, collect the garbage and keep your neighborhood clean. Wo saaf safai karte hain, garbage ko saaf rakhte hain, means matlab pure society ki cleanliness ki zimmedari kis pe hai? On their toes. Ye agar nahi aaye in your society, if they will not come, अगर वो किसी दिन नहीं आए, दे विल नॉट पिक इट अप द गार्बेज एंड ऑल, तो हाउ वी विल गेट दैट पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ क्लीनलीनेस? हमारी सोसाइटी क्लीन नहीं होएगी, हमारा घर क्लीन नहीं होएगा, तो हर जगह पे सामान फैला रहेगा. तो अगेन दैट इज़ काइंड ऑफ अ प्रॉब्लम फॉर अस. So again, sweepers are also playing an important role in our society. So children, here we have done about different people, those who are making an important people who help us. First of all, I grow crops like rice, wheat and pulses. I am a farmer.
Number two, I help you get better when you fall sick, that is doctor. I help in catching thieves and keeping your neighborhood safe. Who am I? I am a policeman. Number four, I grow lovely flowers and take care of plants. I am a gardener. I make and repair wooden objects. I am a carpenter. Number six, I sweep, collect the garbage and keep your neighborhood clean. I am a sweeper. So children, this page we have finished. Now we are going to start the next topic for today. So children, let's start the next topic for today, that is. Hello kids, how are you all? I hope you all are doing good. Children, as you all are aware that we were doing revision from your GK book. So in that row, children, today we have taken this topic, that is around India. So different places which we went around India, and here is your friend Noe who want to visit some famous building in India, and then you have to take the correct names of the buildings to help Noe identify them, that where that Noe want to win. Now here children, in this chapter around India, we are going to talk about different monuments. Now what are these monuments? Monuments means the buildings or the places or that especially the structures which were made by in the history, which were made in the history or which was made by earlier kings or different places that were wonder to visit over there. In that row, I can take name of few of the places. If I'll take name of Qutub Minar or if I'll take name of Taj Mahal, different places we have in our India, different, if I'll talk about monuments, so we have different monuments in our India which are well known for its architecture. Now what do you mean by architecture? Architecture means how they are formed. See children, these structures were formed in 14th century, 15th century or few of the structure which are before that also. At that time we do not have that architecture. We do not have architect, we do not have different degrees in all. And so educated people were not there, but still we have that such kind of a structure. Such kind of a structure we have got from that previous time. If I talk about around 5000 years, bachche, agar main 5000 year back jaun, the first civilization, theek hai, the first civilization of our India, that is Indus Valley civilization. Aapne to nahi suna hoga is bare mein. When you will grow up, aap bade ho jaoge, aap apni 6th, 7th, 8th mein, when you will went in that classes, you will find it out. And aap iske bare mein padhoge, that you are getting such kind of a civilization. Us time pe, they were making house with burned bricks. Burned bricks se kya hota hai, ki wo jabhi bhi jaise flood aata hai, ya barish bahut zyada hoti hai, to wo jo ghar hote hai, they will work well. Wo girte nahi hai, dhehte nahi hai, kuch nahi hota. So that is an important thing. Ye bahut important hai about our country. Similarly, agar aap bahut sare structure, hopefully you all have went to Red Fort in Delhi, Qutub Minar bhi aapne dekha hoga, Gateway of India, that is in Mumbai, wahan pe bhi aap log gaye hoge. So what we will do in today's lesson, ab jo Indus Valley civilization ke bare mein main baat kar rahi hoon, that is quite oldest, one of the oldest civilization of the world. और वो उसके कुछ जो पार्ट हैं, दैट इज़ इन इंडिया ऑल्सो,
एज वेल एज इन आपने हमारे जो नेबरिंग कंट्रीज हैं उधर भी है. नेबरिंग कंट्रीज मतलब जो हमारे इंडिया के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं बेटा, हम उनको बोलते हैं नेबरिंग कंट्रीज. अभी क्या है कि अराउंड इंडिया वी हैव मैनी मोनूमेंट्स. अगर ऑल ओवर इंडिया वी विल गो एंड विजिट ना, तो आपको बहुत सारे ऐसे मोनूमेंट्स मिलेंगे विच आर फेमस फॉर इट्स आर्किटेक्ट. अभी फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट द फर्स्ट पिक्चर विच यू कैन सी इन योर बुक, एंड उसके बारे में बात करने के बाद देन विल कम टू द नेक्स्ट थिंग. फिर मैं आपको नेक्स्ट चीज़ आपको इसके बारे में बताऊँगी. द फर्स्ट वन इज़ द लोटस टेम्पल. फर्स्ट क्या है, लोटस टेम्पल है. नाउ लोटस टेम्पल इज इन द शेप ऑफ लोटस. लोटस क्या होता है, कमल का फूल होता है. उसकी शेप कुछ कुछ ऐसी ही होती है, इट वॉज अंदर ऐसे करके बंद रहता है एंड देन लीव्स वर देयर आउटसाइड इट. तो लोटस टेम्पल जो है, लोटस टेम्पल इज देयर इन विच स्टेट, दैट इज इन हाँ डिफरेंट स्टेट्स में यू विल फाइंड इट आउट दिस लोटस टेम्पल. एंड वन ऑफ द फेमस मॉन्यूमेंट इज दिस लोटस टेम्पल. और इसका कुछ कुछ ना सिडनी का जो ओपेरा हाउस है, सिडनी में जो ओपेरा हाउस है वैसा भी कुछ कुछ इसका शेप है. दैट शेप ऑफ दिस टेम्पल दैट इज नोन एज लोटस टेम्पल बिकॉज ऑफ इट्स शेप. इसकी शेप जो ऐसी लोटस के जैसी है, उसके कारण ही हम इसको लोटस टेम्पल बोलते हैं. नाउ विल कम टू नंबर टू, दैट इज गेट वे ऑफ इंडिया. ठीक है, हवा महल तो इट इज़ नॉट देयर, तो ये क्या है, गेट वे ऑफ इंडिया. नाउ विच आई हैव टोल्ड यू दैट कि इंडिया में बहुत सारे ऐसे मोनूमेंट्स हैं विच वॉज बिल्ड इन 14th, 15th, 16th century. सो ये वन ऑफ दैट इज दिस 16th century. लोटस टेम्पल तो बहुत बाद में अभी बना है रिसेंटली दैट लोटस टेम्पल, बट गेट वे ऑफ इंडिया वॉज बिल्ड इन 17th century एट दैट टाइम वेन ब्रिटिशर्स वर रूलिंग आर कंट्री. ओके, नाउ अब हम ब्रिटिशर्स के बारे में विल हैड अ टॉक कि ब्रिटिशर्स अर्लियर वेन ब्रिटिशर्स बेटा जब हमारे देश में आए थे तो दे केम इन आर कंट्री फॉर बिजनेस. वो बिजनेस के लिए यहाँ से ड्राई फ्रूट, मसाले और डिफरेंट थिंग्स वो यहाँ से लेके एंड देन दे आर एक्सपोर्टिंग इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड. बट लेटर ऑन धीरे धीरे क्या हुआ, दे हैव फाउंड कि यहाँ पे तो बहुत सारे रिसोर्सेज हैं, इफ़ विल स्टे हेयर तो हम अपने आप को फ्लोरिश कर सकते हैं. अब व्हाट डू यू मीन बाय फ्लोरिश, मतलब हम और भी उससे बेनिफिट हम इससे ले सकते हैं. सो दैट इज़ गेट वे ऑफ इंडिया जो था. तो वो जो वहाँ की क्वीन एलिजाबेथ थी, जो ब्रिटेन की क्वीन जो उस वक्त थी क्वीन एलिजाबेथ, उन्होंने बोला कि आई गिव यू परमिशन फॉर दैट फॉर बिजनेस ओनली. तो उन्होंने साइन करके एक लेटर उनको दिया दैट यू कैन डू बिजनेस इन इंडिया फॉर 20 ईयर्स, और उसके बाद आफ्टर 20 ईयर्स फिर उसको एक्सटेंड कर दिया फॉर 20 ईयर्स. उसके बाद क्वीन एलिजाबेथ हैड थॉट कि मेरे को खुद को जा करके एक बार देखना चाहिए द वॉट इज़ देयर इन दैट इंडिया दैट दे वॉन्ट टू डू मोर एंड मोर बिजनेस ओवर देयर. तो फिर क्वीन एलिजाबेथ जो ब्रिटेन की महारानी है, उस टाइम पे जो महारानी थी वो इंडिया में आई. वो इंडिया में जब आई तो उन्होंने देखा दैट देयर इज़ नंबर ऑफ रिसोर्सेज, मतलब यहाँ तो बहुत सारे रिसोर्सेज हैं एंड आर कंट्री कैन मोर एंड मोर फ्लरिश. हमारी कंट्री जो है और भी फ्लरिश कर सकती है, और भी डेवलप हो सकती है इफ़ विल कीप ऑन सेटल डाउन, इफ विल सेटल डाउन इन इंडिया. तो उन्होंने क्या किया, जो उनके ऑफिशियल्स थे उनको बोला येस यू कैन इफ यू विल फाइंड इट आउट कि हाँ आपको अगर रूल करने को मिल जाता है देन इट विल बी फाइन. देन वो ब्रिटिशर्स ने जस्ट बिकॉज ऑफ दैट कि हाँ यहाँ पे उनकी मतलब की उनकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से वी हैव, बिकॉज इंडिया अर्लियर इंडिया वॉज रिच, वॉज अमंग वन ऑफ द रिच कंट्री, रिचेस्ट कंट्री. इसको आपको पता है इंडिया को पहले, बहुत पहले सोने की चिड़िया बोला जाता था. सोने की चिड़िया मतलब इतना गोल्ड था हमारे इंडिया में विच वॉज, जिसको चुरा लिया गया या उसको किसी ना किसी बहाने से यहाँ से इम्पोर्ट कर दिया गया.
एक्सपोर्ट कर दिया गया, यहाँ से बाहर भेज दिया गया, इन वन वे और द इन द अदर वे। वो क्यों किया गया? ताकि उनकी अपनी कंट्रीज जो थी, ब्रिटिशर्स जो थे, जिस कंट्री को बिलोंग करते थे, दे विल बिकम बिगर एंड हम लोग जो है, हम लोगों को फिर अगेन वी विल बिकम दैट स्लेवरी, और हमें उसके बीच में से निकलना पड़े। तो सोने की चिड़िया बोलते थे, एंड धीरे धीरे इन लोगों ने यहाँ से सामान को एक्सपोर्ट कर करके, एंड देन दे स्टार्टेड रूलिंग अस। जब हमारे पास रिसोर्सेज कम हो रहने लग गए, देन दे स्टार्टेड रूलिंग अस, फिर लोगों को परेशान करना, लाइक डिफरेंट टैक्सेस। अब ये टैक्स वाला जो है, ऑल्दो पहले भी जो राजा लोग होते थे, दे वर कलेक्टिंग द टैक्स, ये राजा लोग जो भी हमारी पर्टिकुलर राज्य में जो भी रूल करते थे, तो वो कलेक्टिंग द टैक्स, बट एट द टाइम ऑफ ब्रिटिश टाइम ये क्या था, ये टैक्स दैट विल बिकम डबल ट्रिपल, हाँ, दैट वॉज इंक्रीज्ड इन विद मैनी स्पीड। अब फिर ये ब्रिटिशर्स दे स्टार्टेड रूलिंग आवर कंट्री, ब्रिटिशर्स ने रूल करना शुरू कर दिया, एंड देन एट दैट टाइम जब क्वीन एलिजाबेथ इंडिया में आई ना, तो फॉर वेलकमिंग क्वीन एलिजाबेथ को वेलकम करने के लिए उन्होंने ये गेटवे ऑफ इंडिया जल्दी जल्दी बनवाया, कि इफ़ क्योंकि पहले वी डू नॉट, ये लोग के पास एरोप्लेन या ये सब तो थी नहीं, दैट वॉज इन्वेंटेड लेटर, तो दे ऑल आर कमिंग बाय ships, वो ships से आते थे, एंड इट टुक 7 days टू कम फ्रॉम अमेरिका, 14 days भी लग जाते थे टू कम टू इंडिया फ्रॉम अमेरिका, बट दे आर कमिंग विद सी रूट ओनली, ठीक है, जो सी रूट था वहाँ से। अच्छा, जो ये सी रूट जो अमेरिका से इंडिया को आता था, उसको सिल्क रूट भी बोलते हैं। ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी, जो सी रूट है, जो यहाँ सी रूट मतलब जो समुद्र और जो रास्ता है विच वॉज कनेक्टेड विद अमेरिका, जो कनेक्ट करता है अमेरिका को इंडिया से, उसको हम सिल्क रूट भी बोलते हैं। सिल्क रूट क्यों बोलते हैं? बिकॉज इतना सिल्क यहाँ से एक्सपोर्ट किया जाता था, इतना सिल्क, बिकॉज अगेन मैंने क्या बताया कि इंडिया तो बहुत रिच था, बहुत रिच था, तो उसके पास रिसोर्सेज की बिल्कुल भी कमी नहीं थी, तो रिसोर्सेज की कमी नहीं थी, तो दूसरी कंट्रीज़ ने सोचा कि इफ़ वी वांट एनी रिसोर्सेज, हमें रिसोर्सेज चाहिए, सो विल टेक इट फ्रॉम दैट कंट्री ओनली, इंडिया से हम, तो उन्होंने धीरे धीरे पहले थोड़ा फिर थोड़ा फिर थोड़ा, एंड देन दे स्टार्टेड एक्सपोर्टिंग ईच एंड एवरीथिंग। फिर उन्होंने सिल्क बहुत एक हायर अमाउंट में सिल्क जो है अपने पास, उन्होंने अपने पास ले लिया, कर लिया, रख लिया, एंड दिस रूट जो ये सी रूट था, इस रूट से इतना सिल्क एक्सपोर्ट होता था दैट लेटर ऑन ये सी रूट को इट इज़ नोन बाय द नेम ऑफ सिल्क रूट। अब धीरे धीरे इतना सिल्क जो है वो एक्सपोर्ट हुआ, दैट विल बी आर कंट्री इज़ गेटिंग शॉर्टेज ऑफ दैट सिल्क। तो अभी फिर ये पहले बिजनेस करने आए थे ब्रिटिशर्स, एंड लेटर ऑन दे स्टार्टेड रूलिंग अस, बट वी गॉट इंडिपेंडेंस इन द ईयर 1947। अब नंबर थ्री देखेंगे, हेयर इज़ द पिक्चर ऑफ रेड फोर्ट। अगेन रेड फोर्ट भी किसने, मुस्लिम एम्परर ने ही बनवाया था। फाइन, जो अकबर, शाहजहां, ये टाइम के जितने भी जो मुस्लिम एम्परर थे, दे वर फॉन्ड ऑफ दिस आर्किटेक्चर, वो ये आर्किटेक्ट और ये आर्किटेक्चर के बहुत ही शौकीन थे, सो दे वांट कि अगर हमें वी वांट टू लीव एनीथिंग इन हिस्ट्री, तो हमें अपना कुछ ऐसा बनवाना चाहिए विच विल रिमेन ओवर देयर, वो जो हमेशा रहे हमारे जाने के बाद भी। तो दे हैव मेड मैनी मोनूमेंट, रेड फोर्ट बनवाया, चार मीनार, कुतुब मीनार, एंड ताजमहल, एंड मैनी मोर। सो हेयर आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट रेड फोर्ट। अब रेड फोर्ट क्यों इम्पोर्टेंट है? रेड फोर्ट इसलिए इम्पोर्टेंट है दैट जो प्रधानमंत्री हैं हमारे कंट्री के, राइट नाउ द प्राइम मिनिस्टर ऑफ आर कंट्री इज़ श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी।
वो जो प्राइम मिनिस्टर है, दैट प्राइम मिनिस्टर इज होस्टिंग फ्लैग ऑन रेड फोर्ट ऑन 15th August. सो और यू कैन लर्न दैट प्राइम मिनिस्टर होस्ट नेशनल फ्लैग ऑन रेड फोर्ट ऑन इंडिपेंडेंस डे. सो अगेन रेड फोर्ट इम्पॉर्टेंट है. रेड फोर्ट वॉज अगेन मेड बाय दैट मुगल एम्परर. मुगल एम्परर ने ही बनाया था. एंड देवर कीपिंग ऑल देयर जो भी सेना वगैरह जो थी उसको अंदर रखते थे. क्यों रखते थे इन द फोर्ट? ये क्या था कि अर्लियर टाइम ऑल द किंग्स आर हैविंग दीज फोर्ट. आप कहीं पे भी अलग अलग स्टेट में भी जाओगे, यू विल ऑफ्टन फाइंड इट आउट मैनी फोर्ट. ये फोर्ट क्या था? दैट इज़ द टेक्निक ऑफ द किंग कि उसके अंदर उनका पूरा राज्य रहता था एंड द पीपल ऑल्सो दोज हु वर लिविंग इनसाइड इट. तो उसमें क्या होता था, एक ये बड़ा सा ऐसा गेट टाइप का लगा देते थे दैट विल वर्क लाइक अ फोर्ट और एवरीथिंग इज अवेलेबल इनसाइड दैट गेट. वो गेट को अगर एक बार क्लोज कर लिया देन यू आर सेफ. वो पूरा फोर्ट का अंदर वाला एरिया जो है एंड द पीपल दोज हु आर लिविंग ओवर देयर दे ऑल आर गेटिंग सेफ. वो बिल्कुल सेफ हो जाएंगे एंड दे विल नॉट सफर एनी प्रॉब्लम एनी इशू ओवर देयर. तो ये रेड फोर्ट जो है ये आप याद रखोगे, ठीक है? प्रधानमंत्री जो हमारे कोई भी जो भी किसी भी टाइम के प्रधानमंत्री हैं, दोज हु बिकेम प्राइम मिनिस्टर, वो यहाँ पे रेड फोर्ट पे दे विल कम टू होस्ट द फ्लैग. नाउ विल कम टू नेक्स्ट फोर्थ वन, कुतुब मीनार और ताजमहल. सो हेयर द करेक्ट आंसर इज ताजमहल. दिस होल स्ट्रक्चर इज मेड अप ऑफ मार्बल, वाइट मार्बल. वाइट मार्बल से ये पूरा स्ट्रक्चर बना हुआ है ऑफ ताजमहल विच वॉज बिल्ट बाय शाहजहां इन द मेमरी ऑफ मुमताज महल. मुमताज महल इज द 14th वाइफ ऑफ शाहजहां. शाहजहां की 14th वाइफ थी. एंड इन द मेमरी ऑफ शाहजहां, इन द मेमरी ऑफ मुमताज महल, शाहजहां हैज बिल्ट दिस ताजमहल. एंड द ड्यूरेशन विच इट टुक टू मेक इट दैट इज 20 years. वेरी इम्पॉर्टेंट ताजमहल. ताजमहल इज ऑफ मेड अप ऑफ वाइट मार्बल्स एंड अलॉन्ग विद दैट नॉट ओनली दैट पर्टिकुलर दिस ताजमहल और दैट इज ओनली इम्पॉर्टेंट दैट वॉज मेड बाय शाहजहां इन द मेमरी ऑफ हिज बिलव्ड वाइफ मुमताज महल. एंड वी हैव हर्ड दैट राइट नाउ ऑल्सो द बॉडी ऑफ मुमताज महल इज देयर इन दैट ताजमहल. वो अभी भी दैट वॉज बिल्ट इन साइड दैट ताजमहल. ओके, नाउ ताजमहल स्टैंड्स फॉर लव, सिंबल फॉर लव. फाइन, ये किस लिए होता है? क्योंकि उन्होंने उसकी याद में बनाया था बिकॉज ही लव्ड हर. तो इसको हम सिंबल ऑफ लव भी मानते हैं. सो दैट मच यू आर गोइंग टू रिमेंबर. नेक्स्ट इज वॉट, दैट इज गोल्डन टेम्पल और चार मीनार. हेयर दिस 5th पिक्चर इज ऑफ चार मीनार. चार मीनार यू कैन सी 4 मीनार्स आर देयर अबव दैट बिल्डिंग. यस, सो चार मीनार इज प्रेजेंट इन हैदराबाद. ओके, आई वॉन्ट टू टेल द स्टेट्स ऑल्सो ना. चार मीनार इज सिचुएटेड इन